तो सबसे पहले रिवील करने वाले हैं Insta360 X5 के बारे में, जो अभी हमने रिसेंटली खरीदा है। तो ये वीडियो कोई एक्सपॉन्सर नहीं है, जो चीजें मिली है बंडल में मैं आपको बताऊंगा, उसका लास्ट में आपको प्राइस भी बताऊंगा। तो प्राइस बहुत कम होने वाला है, तो चलो करते हैं अनबॉक्सिंग। पन्नी मैंने पहले ही निकाल दी थी। तो आपको मिलने वाला एक स्टिक, Insta360 की ब्रांडिंग होगी यहाँ पर, और एक स्टिक काफी बड़ी है। इसमें बहुत सारी पुस्तकें हैं, वो मैंने पहले भी नहीं पढ़ी, तो अब कहाँ से पढ़ूंगा मैं। साथ में मिलती है एक बैटरी, ये सब बंडल में मिल रही है। तो ये एक 2400 mAh की बैटरी है, काफी अच्छी बैटरी बैकअप है इसका। वो तो ट्राई करेंगे जब बनाएंगे वीडियोस, अभी पता चलेगा हमें कि क्या है क्या नहीं है इसमें। और इसमें मिलता है एक बैग, और उसमें साथ में Insta360 की ब्रांडिंग भी सामने। तो भाई बैग तो काफी प्रीमियम लग रहा है। थोड़ा साइड रख देते हैं इसे हम, और जो हमारे काम का चीज है उसे यहाँ पर रख देते हैं। तो चलो बॉक्स खोलते हैं, देखते हैं जादू होगा या नहीं होगा। तो मेन अपार्टमेंट यही है हमारा। सबसे पहले दिखाते हैं, ये एक बैटरी केस है, और यूएसबी भी लगी हुई है इसमें। और यूएसबी लगने के साथ साथ मतलब ये डायरेक्ट ही कनेक्ट होकर के चार्ज होने लग जाएगी। लैपटॉप में लगा लो, किसी भी चीज में लगा लो। मेरा तो फोन आईफोन, तो डायरेक्ट अडेप्टर में लग जाएगा ये आराम से। और यहाँ से इंडिकेटर भी देगा कि बैटरी आपकी कितनी चार्ज हुई कितनी नहीं। ये स्टैंडर्ड लेंस गार्ड है। तो बंडल के साथ आपको ये लेंस गार्ड भी मिलने वाला है। कभी टूट जाए कुछ हो जाए तो इसे लगा सकते हो। सबसे अच्छी बात यही है कि Insta360 5X में आप लेंस, अगर आपका प्रो को टूट गया, अगर लेंस आपका टूट जाए तो आप इसको रिप्लेस करा सकते हैं। अदर्स में ये सारे फीचर्स नहीं है। तो तभी मैं बोल रहा हूँ कि 2025 में 360 में सबसे बेस्ट कैमरा Insta360 5X है, X5 सॉरी। सबसे ओ माय गॉड, वजन भी है साथ में, ये मिलता है इसको सेफ्टी के लिए। काफी हार्ड है, पन्नी लगी हुई है। अभी फिलहाल मैं हटाऊंगा नहीं, इसे ऑन करके देखता हूँ। ये ऑन हो गया है। इसे सेटअप करना है, पर अभी नहीं करेंगे, बाद में सेटअप करेंगे इसके बारे में। मैं आज इतना ही बताने वाला हूँ कि इसके साथ, बंडल के साथ आपको क्या क्या मिलने वाला है। एक यहाँ पर और क्या चीज है, एक छोटा सा बैग मिलने वाला है, इसमें आप Insta360 को रख पाएंगे। और लेंस को साफ करने के लिए आपको एक थर्मल सा, एक सॉफ्ट सा कपड़ा, काफी सॉफ्ट है। आप इसे, मैं तो आईफोन साफ करने के लिए भी इसे काम में यूज में लाऊंगा। और एक टाइप सी टू टाइप सी केबल भी मिल रही है। साथ में ये हो गया एक कैरी, जिससे आराम से ये आपका Insta360 X5 आ जाएगा। तो इतना सारा सामान मिलने वाला है। सबसे पहले बात करते इसकी,
तो ये सेफ्टी के पर्पस के लिए बहुत ज़्यादा बढ़िया है, रबड़ में है, अच्छी क्वालिटी का है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी प्रीमियम क्वालिटी का मिलता है हमें। तो आप जब इसे यूज़ नहीं कर रहे हैं Insta360 को, तो आप यूज़ कर सकते हो। जैसे इसे निकाल लेते हैं, इसको डायरेक्ट यहाँ पे लगाएं, ऐसे पुश करें थोड़ा सा और इसमें फिट हो गया है आराम से। तो कोई भी यहाँ रखो, कैसे भी रखो, कोई मतलब नहीं, आराम से। तो इसमें स्क्रैच नहीं आएगा। एक कपड़ा मिला है चलो, साफ करने के लिए कुछ तो दिया। एक ही केबल है, टाइप सी टू टाइप सी, और केबल की क्वालिटी भी बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम है, बहुत ही ज़्यादा। एक केस मिल जाता है हमें Insta360, हर जगह पे Insta360। वाह, नाम लिया था देखो, Insta360, हर जगह ब्रांडिंग, नाम, भाई ब्रांड है। एक स्टिक मिल जाती है आपको, चार्जिंग का अडेप्टर मिल जाता है आपको, और साथ में यहाँ पे मेमोरी कार्ड रखने के लिए भी मिल जाता है। तो इसे अभी फिलहाल के लिए ओपन कर देते हैं हम। और ये तो मैं बता चुका हूँ आपको, दोबारा से बता देता हूँ कि यहाँ पर आप बैटरी रखेंगे तो चार्ज हो जाएगी, मैं बाद में बताता हूँ उसके बारे में। और एक बैटरी मिलती है आपको, और जिसमें से एक बैटरी इसके अंदर ऑलरेडी है, तो हमें टोटल बंडल के साथ 2 बैटरी मिल गई, और 2 लेंस प्रोटेक्ट जो है भी, मतलब कहीं गिर जाए, कुछ भी हो जाए तो इसे रिप्लेस करने के लिए है। और ये पुस्तकें, चलो पुस्तकें हटा दी जाए यहाँ से, और इन सब चीज़ों के बारे में बात करते हैं। देखो, जैसे ये बैटरी है, मैं इसके अंदर लगाता हूँ इसको। ये इस तरीके से फिट हो जाएगी। दूसरी बैटरी मैं निकाल नहीं रहा, अभी इसी के अंदर रख देते। तो ये यहाँ पर आने के बाद यहाँ पे लग जाएगी। उसके बाद खोलना बहुत ही आसान है, इसको क्लिक करो, ये आपकी बैटरी बाहर आ गई और यहाँ से चार्ज है। तो ये सारी एसेसरीज हमें मिलती है। एक Insta360 कैमरा, इसका प्रोडक्शन कैप, एक थर्मल पेपर, कपड़ा जो भी बोल सकते हैं, काफी सॉफ्ट है, ऐसे सब कुछ साफ हो जाएगा सब कुछ साफ हो जाएगा। एक केबल, एक कैरी बैग जिसमें ये आपका Insta360 X5 आ जाएगा, ये एक स्टिक आ जाएगी, ये चार्जिंग के लिए, 2 बैटरी एक साथ चार्ज करने के लिए, और साथ में 2 बैटरी आ जाएगी। एक बैटरी यहाँ पर है, एक बैटरी इसके अंदर है, और ये बैटरी का केस भी है साथ पे, एक ही केस है। और 2 लेंस के लिए, जैसे ये है हमारा Insta360, इसका लेंस यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है, दोनों तरफ है, तो 2 ही इसके जो प्रोडक्शन के लिए दिए गए हैं वो 2 ही है। तो मैं दिखा देता हूँ आपको, ऑलरेडी मैं खोल चुका हूँ। खुल जा भाई, खुल जा, सेम खुल जा, सेम। ये इसका कैप है, तो ये ऑलरेडी यहाँ पर इस तरीके से लग जाएगा ताकि ये टूटे ना। तो बहुत सारी एसेसरीज इसके साथ जो मिल रही है। फिलहाल के लिए तो मैं इसे अभी पैक कर देता हूँ, और 2 पीस हैं, ज़्यादा है। तो आई होप मेरी वीडियोस अच्छी लगी, इन्फॉर्मेटिव होगी। तो मैं इसके बारे में प्राइस बता देता हूँ। ये मैंने लाजपत नगर दिल्ली से लिया है ये, तो आप भी ले सकते हैं। ये मेरे को 63
1000 में ये सारी चीजें मिली। अगर आप कैमरा लेते हो Insta360, फिर उसके बाद स्टिक लेते हो, फिर बैटरी चार्जिंग का लेते हो, और उसके बाद एडिशनल बैटरी लेते हो तो ज्यादा कॉस्ट पड़ेगा आपको। इससे बढ़िया है कि बटन ले लीजिए, इसमें सारी चीजें आपको मिल जाएगी। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि मेरा नया चैनल है तो मुझे सपोर्ट कीजिए, और भी चीजें लेकर के आएंगे। हम बताएंगे कि अपने ट्रिप पे हमारे को क्या क्या जरूरत पड़ेगी और क्या क्या चीजें हम लेकर के जाने वाले हैं। तो मिलते हैं नई वीडियो के साथ, मिलते हैं नई वीडियो में। ओके, थैंक यू, नमस्ते।